नमस्कार दोस्तों, एनएस सरकार ऑटोमोबाइल में आप लोगों को स्वागत है। गाड़ी है मारुति सुजुकी। इसमें इंजन है वैगनर। इसमें प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम है इसमें स्टार्टिंग प्रॉब्लम हम लोग हल्का में लेता हूँ, लेकिन ये ऐसा वैसा प्रॉब्लम नहीं है। इसके पहले भी बहुत मैकेनिक भाई ने ट्राई किया हुआ था, लेकिन उसमें रिजल्ट अच्छा नहीं मिला। तो आज हमारे पास आया हुआ है, हम लोग इसको देखेंगे, उसको ट्राई जरूर करेंगे उसमें क्या हुआ। हम लोग भी पूरा कोशिश करूँगा इसको प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। गाड़ी में जब ठंडा रहता है तब स्टार्ट नहीं होते, जब गर्म इंजन हो जाता है तब तुरंत स्टार्ट हो जाता है। जैसे 20 मिनट खड़ा कर दिया, उसके बाद स्टार्ट नहीं होगा। अगर 2 मिनट 3 मिनट के अंदर में फिर सेल्फ मारने की हम लोग चालू करने की कोशिश करूँगा तो चालू हो जाता है। चलिए हम लोग वीडियो को पूरा शुरू करते हैं। दोस्तों, अभी हम लोग स्कैनर लगा दिया है, पहले बस स्कैन करके देख लेता हूँ। ये आप लोग देख सकते हैं, इसमें जो कोई फॉल्ट कोड नहीं दिखा रहे, नो डीटीसी। इस मतलब इसमें कोई फॉल्ट कोड नहीं है। फिर भी इसमें जो है कोई इतना स्टार्टिंग लेट होता है, मतलब आप लोगों को क्या बताओ। हम लोग पूरा चेक कर रहा हूँ, चेक करके कुछ नहीं मिल रहा है। जैसे कोई फॉल्ट कोड दिखा है, कोई भी कोड दिखा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। अभी हम लोग एक बार स्पार्क प्लग खोल के एक बार इसका जो इलेक्ट्रिक सप्लाई है वो चेक करूँगा। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो स्पार्क हो रहा है वो बिल्कुल सही दिख रहा है। इसको हम लोग ओके बोल सकते हैं। अभी हम लोग जो स्प्रे दिख रहा है, देखिए पेपर में, हम लोग स्प्रे करो अच्छे से समझने के लिए पेपर ले लिया हूँ। देखिए तीनों का स्प्रे पूरा ओके है। तो आप लोग अभी बताइए, इसमें फिर भी हमारा इंजन में इतना स्टार्टिंग प्रॉब्लम क्यों है? हम लोग का अभी एक एक करके चेक करना पड़ेगा। अभी हम लोग कंप्रेसर चेक करूँगा। चेक करने के लिए हम लोग मीटर लगा दिया हूँ, आप लोग देख सकते हैं। और मीटर चेक करके उसका जो प्रेशर है वो हम लोग एक एक करके चेक करूँगा। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो कंप्रेसर दिखा रहे वो बिल्कुल सही दिखा। अभी दूसरा में चेक करता हूँ, दूसरा वाला देखिए, देखिए सही है। सही है कि नहीं? आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। देखिए अभी तीसरे में चेक करता हूँ। देखिए तीसरे में लगा दिया, तीसरा में देखिए कैसा होता है। देखिए तो इसमें भी सही दिखा है। अब दोस्तों बताइए इसमें प्रॉब्लम क्या हो सकता है? अभी एक बार हम लोग टेबिट कवर खोल के चेक करेंगे। आप लोग देख सकते हैं ये जो टेबिट कवर है हम लोग चेक कर रहा हूँ। इसमें जो गैस डाल रहा हूँ, एक गैस एक्यूरेट दिखा रहा है, सब में ओके दिखा रहा है। एक बार टेबिट कवर लगा के पेट्रोल चेक करता हूँ। आप लोग देख सकते हैं पेट्रोल है वो भी सही है। अभी हम लोग डाउट का तौर पे एक बार जो स्पार्क प्लग है वो हम लोग तीनों एक बार डाल के चेक करूँगा। उसका नया लेके आया हूँ, नया डालूंगा और तीनों का कैब वगैरह दे दिए है, तो उसको हम लोग डाल के एक बार चेक करेंगे। एक बार चालू करता हूँ, चालू करके देखता हूँ। बाहर रुक जाओ, बंद करो। 20 मिनट बाद देखते हैं। 20 मिनट से ज्यादा हो गया। स्टार्ट। अब तो स्टार्ट हो रही है। स्कैनर लगाओ, टेम्परेचर वो लगाओ जरा, टेम्परेचर देखो कितना है, क्योंकि अभी ठंडा स्टार्ट किया ना, अभी बिल्कुल ठंडा है। ठंडी गाड़ी स्टार्ट की है। अब इसको गर्म करके फिर देखेंगे कि क्या कहानी है। अभी 70 डिग्री हुआ है और इसको हीट करो पूरा। कोई चेक इंजन लाइट पहले भी नहीं आ रहा था, ना ही कुछ स्कैनर में पहले भी कोई फॉल्ट कोड आ रहा था। ठीक है, 71 हो गया। 92
गाड़ी को बंद करो। घड़ी का टाइम कितना हुआ? राइट 20 मिनट बाद देखते हैं। 20 मिनट हो गए। स्टार्ट। अरे सेल्फ क्यों छोड़ दिए? मारते ही रहना भाई। बस बस बंद करो। देख रहे हो ना, ये कहानी है। ये स्टार्ट लंबा सेल्फ लेती है। पहली बार तो स्टार्ट है ना हुई थी, तो लंबा सेल्फ ले रही है बहुत ज्यादा। सेल्फ मारना जरा। बंद करो गाड़ी। बहुत लंबा सेल्फ लिया है। दोबारा स्टार्ट करो, ऑन करो स्विच। लग रहा कि प्रॉब्लम है। और वाल का टैपिट बिल्कुल फ्री। खोल के देखते हैं कि यार क्या है। अब हेड फाइनल बच रहा है, फ्यूल आ ही रहा है, करंट आ ही रहा है। ऐसा तो कि नहीं है डिले है। फ्यूल स्प्रे कर रहा है, इंजेक्टर तुरंत स्प्रे मार रहा है, इंस्टेंट। उसका दिक्कत नहीं, करंट इंस्टेंट कर रहा है, दिक्कत नहीं उसका। जब इंजेक्टर तेल दे रहा है, स्पार्क प्लग करंट दे रहा है, हम किसी और चीज को कैसे डिनाई वो कर सकते हैं? क्रैंक सेंसर, केम सेंसर का फॉल्ट है नहीं, क्योंकि कोई स्कैनर में फॉल्ट कोड नहीं आ रहा। पेचीदा मामला है, तो एक बार इसका हेड को मैं खोल के देखता हूँ क्या कहा। हाँ हो रहा। तो टाइमिंग तो लमसम मतलब ठीक ही है। टाइमिंग बिल्कुल 0-0 है। ठीक है, टाइमिंग चेक कर ली। अभी हेड खोल रहा है दोबारा से। ये है कुछ भैया अंदर का कंडीशन। ठीक है, इस पे ले आके रखो जरा। केम लगवा रहे हैं तब हेड उल्टा करके देखेंगे। 2500 का गेज है ये। अभी ये यानी कि ये भी नहीं जा रहा है। हेड की कंडीशन है भैया, ये स्पार्क प्लग की कंडीशन देखो। ठीक है, ये स्पार्क प्लग। तो इससे ये पता पड़ रहा है यार, हाँ ना में जवाब है, हाँ भी और ना भी। अभी साफ किए हैं, सरफेस को रखो जरा, बिल्कुल आराम से देखना। बहुत वजन है लेकिन। और पीछे करो जरा, और पीछे करो बस। ये अब नहीं जा रहा। नहीं ये क्योंकि यहाँ नहीं जाना चाहिए, यहाँ जा रहा है मतलब फॉल्ट है कहीं ना कहीं। अब बिल्कुल सेट है, यानी फेस का भी फॉल्ट नहीं है। क्या समझे? ये कितना 1000 है? 2500 का है। देख रहे ना, फेस का भी फॉल्ट इसमें नहीं है। हटाओ, हटा लो इसको, पैक कर दो उसी में। चलो, यानी फेस का फॉल्ट नहीं है। अब क्या करोगे? थोड़ा सा कूलेंट डालोगे क्या इधर उधर? थोड़ा कूलेंट डाल के देखते हैं। चलो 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 चलो, ये तीनों में डालो इसमें। ये किधर से लीक कर? नहीं, इधर से इंजेक्टर वाले। अच्छा, इंजेक्टर वाले से, इंजेक्टर को बचा के। नमस्कार जी, नमस्कार जी, कैसे हैं सर? जी जी, आदेश। फ्लैश काम नहीं करता है। कूलेंट कूलेंट कूलेंट। और कितना मिनट हो गया? 10 मिनट से ज्यादा हो गया। ठीक है, 10 मिनट से ज्यादा हो गया। थोड़ा सा आया है एक में भैया, एक फॉल्ट है। देखो एक में थोड़ा सा आया है, देख रहे हो ना? एक सिलेंडर में थोड़ा सा फॉल्टी है, ये देखो, देख रहे हो ना? हालांकि टैपिट फ्री था इसमें, फिर भी हेड में फॉल्टी। चलो बाकी इसको पलट के दूसरे तरफ देखो कि एग्जॉस्ट की क्या कहानी है। उधर पलटो, तसले में ले आ गए। बस इधर गाइड का भी उसका भी प्रॉब्लम है इसी है। गाइड का भी। अच्छा, गाइड का बाहर निकल रहा है क्या? वो लाया था। बस इधर आया तो इतना बड़ा प्रॉब्लम, बिग फॉल्ट, बिग फॉल्ट, बिग फॉल्ट भैया। भैया फाइनली हमने पूरा इंजन उतरवा रहे हैं। हम इस असेंबली को कर रहे हैं, और कर इसलिए रहे हैं क्योंकि ये प्रॉब्लम इतना इरिटेटिंग है लंबा साउंड का
कि बैटरी तक भी चेंज हो चुका, समझ जाइए कितना सीरियस मामला है। अब मैं भी नहीं चाहता हूँ कि इस बार कहानी कुछ गड़बड़ हो, इसलिए मैं भी इसको 0-0 ही कर रहा हूँ, पूरा इंजन उतार रहे हैं। तीनों पे ही है। स्लिप की एक कंडीशन है, तो मुझे लग रहा मेन बिगन और स्लिप पे डलवाने पड़ेंगे। थोड़ा थोड़ा कमी नजर आई है, बहुत ज्यादा कमी तो नहीं है। भैया हमने स्लिप व्लिप डलवा दी, इंजन बांध दिए दोबारा से A to Z, हेड वेड करवा दिए, साफ सफाई देख सकते हैं, पूरा बांध रहे हैं। इधर चल रहा है बढ़िया से भैया, फिटिंग चल रही है पूरी, ठीक है जी। अभी कंप्लीट फिटिंग चल रही है, इधर से भी उधर से भी। भैया इतना फिटिंग हो गया, नाइट का सीन है। अभी पूरी फिटिंग कर दी गाड़ी की, अब देखते हैं फॉल्ट है कि नहीं है। यदि नहीं है तो कुछ और देखेंगे, ठीक है। यदि हो गया तो फिर बढ़िया ही है। चलो बंद करो, चलो बंद करो। अभी 20 मिनट की घड़ी के टाइम से रुको। अब स्टार्ट, अब हो गया, बंद करो। चल देखो, अरे तेरी यार भाई, मजा आ गया, मजा आ गया जी। बंद करो जरा दोबारा से, करो। अरे वाह भाई वाह, घड़ी के टाइम दोबारा देखते हैं। 20 मिनट रुक जाओ, अभी बंद करो। 40 पे फिर दोबारा देखेंगे, बंद करो। ये 20 मिनट से ज्यादा हो गया। चलो स्टार्ट। मजा आ गया यार, इसका मतलब क्या कहते हो, क्या कहते हो जी? मजा आ गया। अब कह सकते हैं बिल्कुल प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। तो भाई इतना फर्क पड़ा है, देख लो। इंजन के छोटे छोटे कुछ चीजों की वजह से प्रॉब्लम था, और कस्टमर कितना परेशान हो रहे थे भाई। एक बार और चला के देखते हैं इसे, क्या कहते हो? घुमाओ जरा गाड़ी को, घुमाओ, चला के देखो जरा। ये बात है भैया, 5 महीने से कस्टमर परेशान थे, तो कम से कम गाड़ी भी तो बन के जानी चाहिए। जम्मू कश्मीर से कस्टमर आए, नहीं नहीं ये तो, लेकिन जम्मू कश्मीर के ही है कस्टमर, फौजी हैं। अच्छा, हाँ हरियाणा, हाँ लेकिन कस्टमर आएंगे अभी। दोबारा से चला के ले आके गाड़ी को बंद कर दिए, ठीक है, देख सकते हैं, ठीक है। अब इसको 20 मिनट और देखते हैं, उसके बाद से फिर ठीक है। और एक्सीलेटर वायर मैंने ऊपर अभी कर रखा, अभी इसको सेट साट करेंगे सारे। अभी ऐसे टेस्टिंग चल रही है इसलिए निकाल रखा। अब 20 मिनट बाद देखते हैं घड़ी के टाइम से, देख रहे हैं ना, 4:20 पे देखेंगे। ये देखो, देख रहे हो ना, मैंने गर्म है इसलिए मैं दिखा रहा हूँ। घड़ी का टाइम देखो, ठीक है। अभी 2 मिनट हुआ है इसलिए मैं दिखा रहा हूँ पानी ले आके। अभी चल के आई है पूरी गाड़ी, अभी 4:20 पे देखेंगे ज्यादा ज्यादा। अरे खुल जा टाइम, 4:20 पे देखेंगे। 4:20 हो गया भैया, चलो। अरे तेरी यार, ये तो गाड़ी सेट हो गई यार, हैं? दोस्तों फाइनली आज मुझे बहुत खुशी हो रहा है, क्योंकि बहुत दिन के बाद, मतलब 5-6 दिन के बाद आज गाड़ी, मतलब मेरे को लगता है सही हो गया। अब आप लोग भी तो देखे होंगे हम लोग कितना मेहनत किया है, तो देखता हूँ आगे चल के और चेक करना है, ठीक है। फाइनली आज हम लोग 1 महीने के बाद गाड़ी स्टार्ट करने जा रहा हूँ। आप लोग देखते रहिए। तो यहाँ पे कोई सिग्नल नहीं आ रहा है, बस कुछ पहले जैसा ओके है, मतलब न्यू ब्रांड जैसा गाड़ी में मिलता है वैसे ही सिग्नल है। दोस्तों मेरे ख्याल से फाइनली ये रेडी हो गया है, अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप लोगों को कैसा लगा वो कमेंट में ज़रूर बताइए। थैंक यू, धन्यवाद सब दोस्तों को।
10 तारीख है आज। 4 तारीख को हमने लास्ट स्टार्ट किए थे, उसके बाद से इसको गाड़ी को रोक दिए थे। तारीख देख सकते हैं, अब 10 तारीख है। पहली बार स्टार्ट करने जा रहे हैं 6 दिन बाद। स्टार्ट। देख रहे हैं ना पत्ते वत्ते कैसे, ये 6 दिन बाद स्टार्ट हुई है। क्विक स्टार्ट हो रही है। हाँ भाई, मीटर में लाइट वाइट कोई लाइट नहीं, दिखा दो। एक सीट बेल्ट का, एक हैंड ब्रेक का। खड़ी गाड़ी है ना, चलो ठीक है, गाड़ी डन कर दो इस गाड़ी को। और तारीख देख लो भैया, नीचे तारीख दिखा रहा है इसमें, देख रहे हो ना 10 तारीख है। वो 4 तारीख तक लास्ट स्टार्ट किए थे। बिल्कुल स्टार्टिंग ओके हो गया, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, इसलिए मैं इतने दिन खड़ी करके गाड़ी को दिखा रहा हूँ। ठीक है, आज कई दिनों बाद बोनट खोली है हमने। बारिश बहुत तगड़ी हो रही है, देखो मौसम भी चेंज हो गया सारा, देख रहे ना बारिश। चलो ठीक है, गाड़ी बहुत बढ़िया हो गई। बंद करके स्टार्ट करना एक बार। अरे शाबाश, चलो बहुत बेहतरीन।